बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं एक बहुत अच्छी सी वीडियो बनाऊंगी मौसम की तब्दीली के हवाले से। मौसम चेंज हो रहा है तो बच्चों को फ्लू नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो इसके लिए मैं सवैयाँ बनाऊंगी एक नए तरीके से, जिससे आप बच्चों को सवैयाँ खिलाएंगे भी और साथ में थोड़ी सी भाप भी देंगे, जिससे बच्चों का नज़ला और ज़ुकाम फ़ौरन ख़त्म हो जाता है। बाज़ लोग कहते हैं कि दूध पीने से नज़ला और ज़्यादा हो जाता है। इस तरह अगर आप सवैयाँ बनाकर दूध देंगे तो इससे बच्चे का नज़ला ज़्यादा नहीं होता बल्कि ख़त्म हो जाता है। अगर आप शुरू से अपने बच्चे को ये सवैयाँ और दूध पिलाना शुरू कर दें नज़ले में, तो यकीन करें जैसे ही आपके बच्चे को नज़ला हो फ़ौरन से दूध वाली सवैयाँ बना कर दें तो उसका नज़ला ख़त्म हो जाएगा। चलिए मैं आपको बताऊंगी कि मैं किस तरह से बनाऊंगी और किस तरह से इसकी भाप दूंगी बच्चे को कि नज़ला फ़ौरन ख़त्म हो जाए। ये एक प्याली मैंने दूध ली है, इसमें मैं एक इलायची डाल दूंगी। इस तरह से इसको बॉयल आने देंगे। चीनी अपने हिसाब से आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, जिस तरह से आपके बच्चे पसंद करते हैं। ये देखें दूध को उबाल आ गया है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले मिले। तो मेरा दूसरा चैनल नुसरत फैशन एंड लाइफस्टाइल है, प्लीज़ उसको भी फॉलो कीजिए। उसमें आपको डिज़ाइनिंग, स्टिचिंग, कटिंग, बहुत अच्छी अच्छी डिज़ाइनिंग हर चीज़ देखने को मिलेगी। मेरे चैनल को उसको भी विज़िट करें, इसको भी प्लीज़ सब्सक्राइब करें। उसको भी सब्सक्राइब करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा। एंड में मैं एक चीज़ और डालूंगी, उसी से सबसे ज़्यादा फ़ायदा उसी का होगा बच्चे को। यकीन करें ऐसे जो सवैयाँ आपका बच्चा खाएगा फ़ौरन ही खांसी में अफाका हो जाएगा। ये मैंने तकरीबन 2 चम्मच के करीब सवैयाँ ली हैं, ये इसमें डाल दूँगी। ज़्यादा नहीं डालनी आपने कि ये फ़ौरन से ठीक हो जाएं। इसको थोड़ा सा पकाऊंगी मैं ताकि सवैयाँ नरम हो जाएं। ये देखिए जब सवैयाँ इस फॉर्म में आ जाएं तो आपने आंच को बिल्कुल लो फ्लेम पे कर देना है। तो इसमें आपने अब 1 चम्मच देसी घी का डालना है। इस तरह से भरकर 1 चम्मच देसी घी का डाल दें। इसको थोड़ा सा पकाएंगे। अगर आप बच्चे को इसे रात में दें तो इसके बाद आपने बच्चे को पानी नहीं पिलाना, तो जब सुबह उठेगा इंशाल्लाह खांसी नज़ले से बहुत ज़्यादा फ्लू से आराम आ जाएगा। जो बच्चे का नाक बंद हो जाता है उससे भी सुकून आ जाएगा। तो इस तरह से ये देखें मैंने इसको हल कर दिया। अब इसको तकरीबन 3-4 मिनट के लिए इस तरह से कवर कर देना है, बिल्कुल लो फ्लेम पे, दम वाले फ्लेम पे इसको कवर इस तरह से कर दें। तो मैं चूल्हे का फ्लेम ऑफ कर दूंगी, इसको ऊपर से उठाएंगे। ये देखें अब इसको मैं एक बॉल में शिफ्ट करूंगी। इस तरह बॉल में डालने के बाद आपने इसको खाने के लिए दे देना है उसके मुंह के आगे रखकर। तो उसके ऊपर कोई लॉन का कपड़ा या कोई और कपड़ा मुंह के ऊपर यहाँ तक कवर कर दें, ताकि इसके अंदर वो छोटे छोटे सीप लेकर खाए भी और इसको भाप भी जाए और गरम गरम से उसको हीट भी मिले। पंखा आपने बंद कर देना है। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता से मुंह से पीछे कपड़ा करें और उसको सुला दें। कोशिश करें कि आप जल्दी सुला दें। जब सुबह उठेगा इंशाल्लाह फ्लू नज़ले ज़ुकाम खांसी से इस तरह होगा कि जैसे उसको कभी हुआ ही नहीं था। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया मेरी वीडियो देखने का। अल्लाह हाफ़िज़।